हेलो गाइस, वेलकम बैक टू ड्रग लाइफ। गाइस आज हम बात करेंगे एस्थाकाइंड एलएस सिरप के बारे में। गाइस एस्थाकाइंड एलएस सिरप हमारा लीवोसेल्वेटामोल सल्फेट, एम्ब्रक्सल हाइड्रोक्लोराइड गुफेंसल साल्ट में होता है और ये गाइस हमारा खांसी, सर्दी, जुखाम, दमा, सीओपीडी और ब्रोंकाइटिस जैसी बीमारियों के लिए यूज़ होता है। गाइस ब्रोंकाइटिस क्या है? गाइस जिस नली से हम सांस लेते हैं यानी कि ब्रोंकल ट्यूब में होने वाली सूजन, और ये एक प्रकार का संक्रमण है जो नाक और फेफड़ों के बीच फैलता है। यह आमतौर पर वायरस और बैक्टीरिया के कारण होता है। गाइस ब्रोंकाइटिस से जुड़े लक्षण। गाइस ब्रोंकाइटिस में बलगम, सीने में दर्द, नाक बंद होना, सांस लेने में कठिनाई, थकान, मांसपेशियों में दर्द और बुखार के साथ खांसी, इन सब बीमारियों को देखा जाता है। गाइस मेडिकल हेल्थ इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें।